हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम जूरिस्प्रूडेंस के कॉन्सेप्ट को समझेंगे एंड उसके इंपॉर्टेंस को समझेंगे। इट इज़ अ बेसिक ओवरव्यू ऑफ जूरिस्प्रूडेंस। लेट्स गेट स्टार्टेड। Definition of the term jurisprudence. To understand the meaning of the and the definition of the jurisprudence, let us firstly see etymology. The word jurisprudence is the English derivation from the Latin word jurisprudentia, जो हमारा jurisprudence term है, उनकी jurisprudence से आया है। ये एक लैटिन टर्म है। द ट्रांसलेशन ऑफ द वर्ड jurisprudence it means the study, the knowledge, skill with regard of the law। यहाँ मेरी jurisprudence का मतलब ये होता है, अगर सिंपल भाषा में ये समझाया jurisprudence है क्या, jurisprudence का मतलब ये होता है कि ये पूरा ओवरव्यू देता है अबाउट द लॉ की। लॉ मतलब पूरा है क्या, मतलब जैसे आईपीसी हो गया, सी सी सीआरपीसी, आईपीसी, सीआरपीसी, टॉट, इन सबका मतलब बेसिक ओवरव्यू देता है। हर एक टाइप के लॉ का एक ओवरव्यू देता है जिससे हमें समझने में आसानी जाती है। वी ऑफन कॉल jurisprudence द ग्रामर ऑफ द लॉ। jurisprudence ग्रामर ऑफ द लॉ भी कहा जा सकता है। इट विल हैव द लॉयर द बेसिक आइडियाज एंड रीजनिंग बिहाइंड द रिटन लॉज। मतलब ये रिटन लॉज के बिहाइंड जो आइडिया यूज किया कॉन्सेप्ट बताता है। It helps them better understand fundamentals of the law। लॉ के फंडामेंटल्स जो है या तत्व, एंड ऑल them figure out the actual rule of the law क्या है ये बताता है। चलिए हम अकॉर्डिंग टू हॉलैंड जूरिस्प्रूडेंस की डेफिनेशन देखते हैं। हॉलैंड और सालमन दोनों की डेफिनेशन इंपॉर्टेंट पेपर में लिखने के लिए आ सकती है। जूरिस्प्रूडेंस इज द फॉर्मल साइंस ऑफ पॉजिटिव लॉ। हॉलैंड के अनुसार जूरिस्प्रूडेंस जो है इस फॉर्मल साइंस ऑफ लॉ है, पॉजिटिव लॉ है। According to Salman, in the generic sense, jurisprudence can be defined as the science of civil law. And in the specific sense, jurisprudence can be defined as the science of the first principle of civil law। ये सालमन के अनुसार है। चलिए अब हम नेचर ऑफ द jurisprudence को समझते हैं। Jurisprudence is a different subject। It is neither a procedural subject nor a substantive subject। jurisprudence जो different subject है, ना कि वो procedural and substantive subject है। It is the mainstream of the whole law। मतलब ये it is की जो इसकी जो mainstream है ये whole law है, मतलब पूरा law। From where different laws originate, यहाँ से मतलब सारे laws originate हो। It is not codified law like IPC, CRPC of the Constitution। ये सारे मतलब इस तरह ही codified तो नहीं है, जैसे IPC CRPC codified है, but वो उस तरह से codified नहीं है। I, jurisprudence, being an ever-growing and dynamic subject, has no limitation on its। ये growing subject है, time to time change होता रहता है, dynamic subject है, इसमें कोई limitation नहीं है। अब हम आते हैं importance of the jurisprudence। Jurisprudence helps the judges and the lawyers in ascertaining the true meaning of the law। जो jurisprudence है ये हेल्प करता है जजेस को, लॉयर्स को, तो लॉ की ट्रू मीनिंग को पास आउट करने या निकालने में। पास बाय द लेजिस्लेटिव ट्रू मीनिंग ऑफ द लॉ, पास बाय द लेजिस्लेचर के द्वारा पास की जाती है, बाय प्रोवाइडिंग द रूल्स ऑफ इंटरप्रिटेशन। सेकंड, jurisprudence may also be helpful to legislature who plays a crucial role in law making। मतलब jurisprudence वो हेल्प करता है लेजिस्लेचर की, जो क्रूशियल रोल प्ले करता है इन द प्रोसेस ऑफ लॉ मेकिंग। मतलब लॉ मेकिंग में jurisprudence हेल्प करता है। jurisprudence इज द ग्रामर ऑफ लॉ। jurisprudence जो ग्रामर है लॉ की। It helps a person to understand the language। ये person को help करता है to understand the language and grammar of the law। मतलब एक तरह से jurisprudence जो है वो हमारे लॉ को समझने में बहुत हेल्पफुल है। इसी तरह हम लॉ को भी एक बार समझ रहे थे कि लॉ है क्या मेनली। The term law has derived from the Latin term legum, which means the body of rules। Thus, the term law has a different meaning in different places in society, in different times। It is not static। मतलब लॉ जो है ये डायनेमिक है, डायनेमिक है लॉ। जैसे jurisprudence की लॉ की भी मीनिंग टाइम टाइम चेंज होती है। According to Salman, the law may be defined as a body of principle recognized and applied by the state in the administration of justice। Law may be defined as a body of principles। लॉ को डिफाइन किया जाता है as a body में, law as a rule of conduct enforced by the government society over certain territory। उसी तरह लॉ भी एक बॉडी ऑफ प्रिंसिपल है जो रिकॉग्नाइज करती है, अप्लाई करती है स्टेट इन द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस। स्टेट में लॉज एंड रूल्स को अप्लाई कर दी फॉर द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस को, मतलब बढ़ाने के लिए, जस्टिस जिससे रहे उसके लिए लॉ को बनाया गया है। अकॉर्डिंग टू हार्ट, लॉ इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ प्राइमरी रूल्स
मतलब लॉ जो है कॉम्बिनेशन है प्राइमरी रूल्स ऑफ द ऑब्लिगेशन एंड सेकेंडरी रूल्स ऑफ रिकॉग्निशन का। आई होप गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी।